ये कबूतर और उसका बच्चा दोनों मिलकर डेजर्ट में एक गड्ढे को खोदते हैं। फिर कबूतर और उसका बच्चा पानी की खोज में निकल जाते हैं और दूर दूर से पानी को भर कर लाते हैं और गड्ढे में भरते हैं। अब गड्ढा पानी से भर जाता है और फिर कबूतर और उसका बच्चा दोनों उसी गड्ढे में मछलियों को डालते हैं। अब धीरे धीरे मछलियां बड़ी हो जाती हैं और कबूतर और उसका बच्चा दोनों मछलियों की रखवाली करते हैं। लेकिन एक दिन बड़ा हरामी भालू आता है और गड्ढे की सभी मछलियों को गपागप खाने लगता है। जब कबूतर और उसका बच्चा ये सब देखते हैं तो बहुत रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक